किस्सा क्या रहा, क्या था? आज रात हम पहुंच गए थे। सुनो जी, कारपेंटर काम चालू कर दिया था वो सुनो जी, फोन आया, हम लेट हो गए तो उसने बता दिया था फोन। सुनो जी। सुनाई दे रहा है? बेरा नहीं हूं मैं। मुझे अच्छी तरह से मालूम है, मेरा खाना बनाने का टाइम हो गया है। जा भाई जा, मेरा खाना बनाने का टाइम हो गया है और मेरे दोस्त का नैपी बदलने का टाइम हो गया, उसके बाद वो बर्तन भी धोएगा।